हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल ए टू सॉल्यूशन में। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपके कीबोर्ड की काम करनी बंद कर गई है तो उसको कैसे रिपेयर करेंगे। जैसे कि मेरे पास ये कीबोर्ड है जिसकी कुछ की काम करनी बंद कर गई है, तो सबसे पहले हम इसको बैक साइड से ओपन कर लेंगे। जैसे कि इसमें स्क्रू ड्राइवर हैं, इनको हमें सबसे पहले तो खोल लेना है। आपके पास कोई भी कीबोर्ड हो, किसी भी कंपनी का हो, उसको रिपेयर करने का एक ही तरीका है जो कि मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले तो सभी स्क्रू ड्राइवर को खोल लेना है बैक साइड से। आप अपने कीबोर्ड को घर पर ही इजीली रिपेयर कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कीबोर्ड की के अंदर बहुत ज़्यादा डस्टिंग है, तो डस्टिंग के कारण ही हमारी कुछ की काम करनी बंद कर जाती है। तो हमें क्या करना है, इसको साफ़ कर लेना है, क्लीन करनी है। एक ब्रश से आपको इसको अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इसको प्रॉपरली क्लीन कर दिया पूरा। तो उसके बाद हमें इसी तरह से इस वाले सेक्शन को भी अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है ब्रश के साथ। इसको भी अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है। उसके बाद आपको अपने कंप्यूटर से अटैच कर लेना है। अटैच करने के बाद आपको कोई भी नोटपैड निकाल लेनी है। नोटपैड निकालने के बाद मैं इसका फ़ॉन्ट का जो साइज़ है वो बड़ा कर देता हूँ ताकि आप अच्छे से देख सकें। जैसे कि मेरा जो कीबोर्ड की है वो प्रॉपरली काम करनी शुरू
कर चुकी हैं। आप भी अपने कीबोर्ड की बंद की को इस तरह से चालू कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। और अगर आपको कीबोर्ड रिलेटिव कोई प्रॉब्लम आए तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, मैं कमेंट का ज़रूर आंसर दूंगा आपके। थैंक यू।